स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। आज की वीडियो देखो क्या खास है इसके अंदर। और जो है भाई चैनल को सब्सक्राइब करा करो। चलो पीछे को लो, पीछे को पटरी लगा लो, थोड़ी सी पटरी। अपना वाला महिंद्रा पीछे लगाया, देखते हैं जमती है। $557 बुलाया भाई, इससे नमक के थोड़ी सी थी। 1485 है। रहने में फायदा है। सीधा ना है, सीधा ना तो आगे से क्या ज्यादा जोर मत मारो। रोक लो। अरे इस पे ट्रैक्टर पर आगे ना बांधे, ट्रैक्टर वो ऐसे निकल लिया इससे अकेले से, हिलने की बिना।